रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें। उससे मेरी वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक विंटर स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ। ये सौंठ और गार्लिक करी मैं बनाऊंगी। ये विंटर स्पेशल रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ज़्यादा सर्दी लगती है, आपके जोड़ों में दर्द रहता है या कमर घुटनों में दर्द रहता है या आपको कफ की प्रॉब्लम है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं तो आप ये गार्लिक करी उनको बनाकर ज़रूर खिलाएं। सर्दी के मौसम में सर्दी नहीं लगती है, कई चीज़ों में ये फ़ायदा करती है। इसको बनाना बहुत ही इजी है। यहाँ पे मैंने गार्लिक लिया है, 40 से 50 गार्लिक की कली है जिसको मैंने अच्छे से छील के धो लिया है। साथ ही मैंने एक प्याज लिया है मीडियम साइज़ का, 2 हरी मिर्च ली है, अदरक लिया है, एक टमाटर लिया है। टमाटर को छोड़कर मैं ये चारों चीज़ों को यहाँ कूंडे में पीस लूँगी। मुझे क्योंकि इसका फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा मुझे लहसुन और प्याज को क्रश करना है, इसलिए मैं इसमें पीस लूँगी। और साथ ही यहाँ पे मैंने नमक लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। आधा चम्मच नमक लिया है, आधा चम्मच धनिया पाउडर लिया है, हल्दी ली है आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है और यहाँ पे मैंने 1/4 चम्मच मीट मसाला लिया है। अगर आपके पास नहीं है ये मीट मसाला तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। साथ ही मैंने आधा चम्मच गरम मसाला लिया है और 2 पिंच मैंने यहाँ पे काश्मीरी पाउडर लिया है। और ये मैंने ड्राई जिंजर पाउडर लिया है, ये 2 चम्मच हैं, बड़े भर के मैंने 2 चम्मच लिए हैं ड्राई जिंजर पाउडर यानी सौंठ पाउडर भी आप इसको बोल सकते हैं। साथ ही यहाँ पे मैंने कुछ साबुत मसाले लिए हैं, मोटी काली मिर्च ली है, 3 से 4 लौंग और लाल मिर्च और तेज पत्ता लिया है। यहाँ पे जो मैंने 1 चम्मच नमक लिया था वो मैंने इस इमाम दस्ते में डाल दिया है। नमक डालने से गार्लिक बहुत इजी पिस जाता है। अब मैं इसको पीस लूँगी। देखिए इस तरह से हम धीरे धीरे इसको पीस लेंगे। बहुत ही इजी तरीके से ये पिस जाता है। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, हमें इस तरह से पीसना है इसको। देखिए अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ऐसे ही मैं ये हरी मिर्च, प्याज और लहसुन अदरक को भी पीस लूँगी। देखिए अब मैं इन तीनों को भी पीस लूँगी। ये देखिए ये हमें इतना ही चाहिए, ये पिस चुका है। मैं इसको भी निकाल लूँगी एक प्लेट में। देखिए टमाटर को भी मैंने बारीक काट लिया है, इसी में मैं इसको मैश कर लूँगी। अगर आपके पास कूंडा नहीं है तो आप इसे मिक्सी में पीस लें टमाटर को, या बहुत ही बारीक काट के डाल सकते हैं आप। देखिए मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें 2 बड़े चम्मच मैंने घर का बना हुआ सरसों का तेल लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे देसी घी या बटर भी ले सकते हैं, दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं। मैंने सरसों का तेल लिया है। इसको सबसे पहले हम अच्छे से गर्म करेंगे। जब अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें ये ड्राई साबुत मसाले डाल देंगे। थोड़ा मैंने जीरा भी ले लिया है, काली मिर्च, मोटी काली इलायची, लौंग और तेज पत्ता, लाल मिर्च हम और सारी चीज़ें डाल देंगे हम। देखिए मसाले थोड़े हमारे भुन चुके हैं। साथ ही मैं इसमें लहसुन और प्याज जो हमने पीस रखा था ये डाल दूंगी और इसको मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम थोड़ा हम कम रखेंगे और इसको 4 से 5 मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। जब तक इसका ऑयल ऊपर नहीं आ जाता तब तक हमें इसको भूनना है। लगातार चलाते रहेंगे, इसको भूनते रहेंगे।
देखिए मैंने गार्लिक को इसकी रॉ स्मेल जाने तक अच्छे से भून लिया है। देखिए ऑयल भी इसने छोड़ दिया है। जब तक आपके गार्लिक की रॉ स्मेल ना चली जाए तब तक आपको लगातार चम्मच चलाते हुए इस तरह से भून लेना है इसको। अब मैं यहाँ पे सौंठ पाउडर डाल दूंगी। इसको आधा मिनट तक पकाएंगे हम। चलाते रहेंगे चम्मच साथ में। अब ये जो मैंने मसाले लिए थे ये सारे डाल दूंगी साथ में। नमक मैंने पहले डाल दिया था, जब मैंने लहसुन का पेस्ट बनाया था तभी मैंने नमक डाल दिया था। मिक्स कर देंगे इसको। आधा मिनट पकाएंगे मसालों को। अब मैं इसमें ये टमाटर का पेस्ट डाल दूंगी और इसको भी भून लेंगे हम। देखिए टमाटर को भी मैंने अच्छे से भून लिया है मसाले के साथ में। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूंगी, 2 से 3 चम्मच, और फिर दोबारा से इस मसाले को भून लेंगे अच्छे से। देखिए पानी डाल के भी मैंने इस मसाले को अच्छे से भून लिया है। अब इसकी हमें यहाँ पे ग्रेवी बनानी है। ग्रेवी बनाने के लिए मैं इसमें पानी ऐड कर दूंगी। इसकी थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं कि आपको इसकी ग्रेवी कितनी गाढ़ी चाहिए और कितनी पतली चाहिए। मैंने यहाँ पे हाफ ग्लास से थोड़ा ज़्यादा पानी इसमें डाल दिया है क्योंकि ये थोड़ी पतली रखी जाती है। अभी मैंने पूरा 1 गिलास पानी डाल दिया मैंने इसमें 1 गिलास, और मैं इसे पकने के लिए छोड़ देती हूँ। 6 से 7 मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे। देखिए गार्लिक करी मेरी बनके तैयार हो चुकी है। यहाँ पे देखिए इसकी थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब मैंने गैस को ऑफ कर दिया है। ये देखिए क्रश किया और लहसुन देखिए इसमें दिखता हुआ कितना अच्छा लग रहा है। बहुत ज़्यादा आपको पेस्ट बना के लहसुन का नहीं डालना, थोड़ा आपको क्रश करके ही डालना है, जिस तरह से मैंने किया है। अब मैं इसको सर्व कर लेती हूँ। यहाँ पे आप हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। देखिए मैं इसे एक बोल में सर्व कर लेती हूँ यहाँ पे। देखिए गर्मा गर्म हमारी जिंजर गार्लिक करी बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी ये गार्लिक करी बनी है, यानी सौंठ की सब्जी। आप इसे विंटर में ज़रूर ट्राई करें। विंटर स्पेशल रेसिपी है। बहुत ही सारी चीज़ों में ये फ़ायदा करती है। सर्दी को दूर करती है, हाथ पैरों में दर्द हो रहा उसको दूर करती है। अब इसको मैं खाने का तरीका बताती हूँ। जिस तरह से आप रोज़ घर में चपाती बनाते हैं उस तरीके से आप पतले पतले फुलके बनाइए। पतले पतले फुलके बनाने के बाद उसके साथ आप इसको खाइए। बहुत ही टेस्टी लगती है। हफ्ते में 1 बार या 2 बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आप इसको देसी घी में बनाना चाहते हैं तो देसी घी में भी आप इसको बना सकते हैं। आपको हमारी आज की गार्लिक सौंठ करी की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। ओके, टेक केयर।